वेलकम टू माय बर्थडे सीरीज़ डे 4। सो आज मैं करने वाली हूँ कुछ डिफरेंट सा टास्क एंड वो है थोड़ा सा डिफ़िकल्ट। मैं बनाने वाली हूँ मोल्डेड क्ले से कुछ फ्रिज मैग्नेट टाइप। आई होप कि वो अच्छा बने। सी माई हार्ड वर्क बिहाइंड दैट। लेट्स स्टार्ट। जो भी पैकेट्स हैं मोल्डेड क्ले के उन दोनों को मिक्स कर लेना है, फिर उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे। ओके, तो मैं बना रही हूँ डोसा, मेंदू वड़ा और 2 बाउल्स जिसमें पता नहीं क्या होगा, रायता या कुछ। मेरा फ्रिज मैग्नेट का ये है इंस्पिरेशन। तो बाउल बनाना बहुत, मेंदू वड़ा तो बहुत इजी है। एक सर्कल में बस होल करना है सेंटर से एक खाली पेन से। एक सर्कल लेना है, इसके बैक को यूज़ करके इसके अंदर ऐसा कुछ होल कर देना है। इसके बेस को थोड़ा सा फ्लैट कर देना है। सॉरी। और ये कुछ बन जाएगा ऐसा। डेलिकेट सा ऐसे ही मैं 2 होल बनाऊंगी। उसका थोड़ा सा छोटा बनेगा। लेट्स कंटिन्यू इट। ऐसे ही हम सेम दूसरा बोल बन गए हैं। ये डोसा, मेंदू वड़ा और 2 छोटू से बाउल्स। अब बनाऊंगी एक मैं प्लेट। ओके, लेट्स कंटिन्यू इट। एलिमेंट्स बन गए हैं। इसको थोड़ा सा सहारा देने के लिए ऐसे कोई भी चीज़ लगा देनी है जिससे ये प्लेट जैसी बन जाए एक। एंड इसका जो एरिया है यहाँ से दबाते रहना है जिससे ये थोड़ा नीचे हो जाए। एंड देन पहले हम इसे पेंट करेंगे। पहले ये ड्राई होएगी, फिर हम इसे पेंट करेंगे, देन उसके बाद हम इसे स्टिक करेंगे। तो मीट यू इन द पेंटिंग पार्ट। ये गाइस, आई मेड द बेस्ट एंड क्यूटेस्ट फ्रिज मैग्नेट। उसमें बस मैग्नेट स्टिक करना रह गया क्योंकि वो थोड़ा सा भी लाइट वेट है, लेकिन मेरे हाथों की हालत कुछ ऐसी है। सो दिस इज़ व्हाट आई हैव मेड. I hope that you like this video and I hope you also like this fridge magnet idea. Definitely try it. Meet you in the next video. Birthday series day 5 tomorrow. Bye bye guys.